हेलो एवरीवन, क्या आप सब लोग भी अपने बढ़ते हुए वजन से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? बहुत सारे नुस्खे ट्राई कर चुके हो, काफ़ी सारी टेक्निक्स लगा चुके हो, काफ़ी सारे टिप्स फॉलो कर चुके हो, फिर भी आपका वेट जो है वो कम नहीं हो रहा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक अमेजिंग सा वेट लॉस चूरन। ये चूरन ना सिर्फ आपका वजन कम कराएगा, बल्कि वजन कम होने के बाद जो हड्डियों में वीकनेस आ जाती है ना, हड्डियां कट कट करने लगती हैं, बॉडी पेन करने लगती है, वो सब कुछ भी दूर करेगा और आपकी बॉडी में जिन भी चीज़ों की कमी है वो सब कुछ भी दूर करेगा। और अगर किसी को सियाटिका की, स्लिप डिस्क की, सर्वाइकल की दिक्कत है तो ये उसको भी ठीक करेगा। किसी के घुटनों में दर्द रहता है या फिर किसी भी तरीके का किसी भी समस्या से अगर आपके शरीर में दर्द है, कैल्शियम की कमी है, आयरन की कमी है, फॉलिक एसिड की कमी है, या किसी भी टाइप के एसेंशियल ऑयल की जैसे ओमेगा 3 फैटी एसिड्स की कमी है, तो वो सब कुछ भी ना ये खत्म कर देगा। तो एक ही चूरन है जिससे फायदे बहुत सारे हैं। तो अगर आप सब लोग भी सिर्फ एक चूरन खा के इतना सारा फायदा लेना चाहते हैं तो चलो देखते हैं कि आज ये जो चूरन है ये कैसे बन रहा है। बहुत आसान है, सब कुछ इजीली अवेलेबल हो जाता है और 2 मिनट में ही ये वाला चूरन बन भी जाता है। कैसे लेना है, कैसे खाना है, कैसे बनाना है, वो मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी और दिखाऊंगी भी, ठीक है। तो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो या फिर आपको किसी भी तरीके की हेल्दी प्रॉब्लम है या फिर आप हेल्दी लाइफस्टाइल को फॉलो करना चाहते हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे दबा के ऑल पे प्रेस कर देना। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, और अगर ऐसी समस्या आपकी किसी फैमिली या फ्रेंड्स को भी है ना तो उनको भी ये वाली वीडियो शेयर कर देना। वीडियो को पूरा देखना और अगर पसंद आए तो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये वाला चूरन कैसा लगा। इसे ट्राई करना और अपना रिजल्ट भी किसी भी वीडियो के नीचे ज़रूर शेयर करना। तो इसे बनाने के लिए ना आपको 3 चीज़ें चाहिए। सबसे पहली चीज़ है सफ़ेद तिल, ठीक है, जिसके लड्डू भी खाते हैं ना हम सब लोग, वही वाला सफ़ेद तिल। दूसरी चीज़ है अलसी, अलसी के बारे में आप सब लोगों को पता ही है। और तीसरी चीज़ है मेथी। इन तीनों चीज़ों में इतने सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपकी हड्डियों को ना ताकत से भर देंगे। साथ ही साथ इन तीनों चीज़ों में ही ऐसी चीज़ें हैं पड़ी, मतलब ऐसी चीज़ें होती हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ इन तीनों चीज़ों की ऐसी होती है कि ये आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को ना कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। आपको बहुत सारा फाइबर देती है जिसकी वजह से आपका पेट फुलफिल सा रहता है और आपका वज़न घटने लगता है। इन सब में हेल्दी फैट्स होते हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भरपूर मात्रा में होता है। कई बार ऐसा होता है कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी की वजह से हमारा वज़न भी बढ़ने लगता है और हमारी हड्डियां भी ना कमज़ोर होने लगती हैं। तो इन तीनों चीज़ों में ही वो चीज़ें हैं जो अगर आप वज़न कम कर रहे हो या फिर नहीं भी कर रहे, अगर आपकी हड्डियों में या आपके शरीर में कोई भी ऐसी समस्या है, आपका ग्लूकोज शुगर लेवल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है, आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब है, स्किन पे ग्लो नहीं है, हड्डियाँ कमज़ोर हैं, कट कट चट चट होती रहती है, शरीर में आपके किसी भी टाइप की कमज़ोरी है, या फिर आपको अपना वज़न कम करना है, हर चीज़ में काम करेगा। आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है। तो इसको बस एक ही दिक्कत है कि ये थोड़ा गर्म तासीर में है, क्योंकि इसमें जो तीनों चीज़ें हैं वो गर्म है। इसके लिए आपको इसको दूध के साथ लेना है। जब भी आपको इसको लेना है, आपको एक छोटा कप दूध लेना है और इसका आधा चम्मच आपको लेना है ये जो पाउडर हम बना रहे हैं। तो इन तीनों चीज़ों को ना 1 बाय 1 हम थोड़ा थोड़ा करके भून लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तीनों चीज़ें ही कच्ची होती हैं। तो अगर आप इनको भून के खाओगे ना तो ये लंबे समय तक पाउडर आपका ख़राब नहीं होगा। हम चीज़ों को इसलिए भूनते हैं कि इनमें जो एसेंशियल चीज़ें होती हैं ना वो एक्टिव हो जाती हैं, है ना, और ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होता, इसमें कोई फंगस नहीं लगता, कुछ भी, कोई कीड़े नहीं होते, कुछ नहीं होते। तो इसीलिए इन तीनों चीज़ों को आप 1 बाय 1 भून लेंगे। जैसे ही आप तिल और अलसी भूनोगे तो खूब चट चट पटपट की आवाज़ आएगी, बस मेथी में आवाज़ नहीं आएगी। तो मेथी जला मत लेना, ठीक है। इन तीनों चीज़ों को हल्का हल्का ही भूनना है। देखो मैं आपको दिखा रही हूँ। और फिर तीनों चीज़ों को आपको ठंडा करने के लिए रख देना है, ठीक है। कम से कम 1 आध घंटे में ये ठंडा हो जाता है। आराम से इसको छोड़ देना भून के ठंडा करने को। और फिर आप इन तीनों चीज़ों को मिक्सी के जार में पीसना, एक साथ ही डाल के पीस लेना, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वैसे भी आपको तीनों का कॉम्बिनेशन ही लेना है, ठीक है। आपको ये लेना कैसे है, ये तीनों चीज़ आपको बराबर अमाउंट में लेनी है, यानी 50 ग्राम तिल, 50 ग्राम मेथी और 50 ग्राम ही अलसी,
ठीक है। अगर आपको ज़्यादा बनाना हो तो आप इन तीनों चीज़ों को 100-100 ग्राम कर सकते हो, यानी कि तीनों का कॉम्बिनेशन बराबर की मात्रा का है, ठीक है। तो इस तरीके से आप उसको पीस लेना और फिर पीसने के बाद आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख देना। ये ऑलरेडी भुना हुआ है तो आप इसे किसी भी डब्बे में रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और फिर सुबह खाली पेट आपको लेना है ये आधा चम्मच 1 कप गुनगुने दूध के साथ, और फिर शाम के टाइम पर जब आप एम्प्टी स्टमक होते हैं थोड़ा, तब आपको जब आपको शाम को क्रेविंग्स सी भी लगती हैं कुछ खाने की, तब आपको शाम को 1 कप गुनगुने दूध के साथ ये लेना है। किसी को कैसी भी समस्या है, हड्डियों से रिलेटेड दर्द रहता है, कट कट चट होती है, या फिर शरीर में कमजोरी लगती है, उस सब में ये ठीक करेगा। आपके बालों को बहुत अच्छा कर देगा, आपकी स्किन को अच्छा कर देगा, आपकी हड्डियों को मजबूत कर देगा। आजकल क्या है ना कि समय से पहले ही ना लोगों ने देखा कि ये वाला चूरन कैसे बनना है, देखा ना, सिर्फ 5 मिनट में ही बन गया। बहुत आसान है इसको बनाना। इसको खाना कैसे है, इसको दिन में 2 बार आपको आधा आधा चम्मच गरम दूध के साथ लेना है। गरम का मतलब इन द सेंस गुनगुना दूध होना चाहिए, इतना कि जिससे आप निगल सको। तो आपको आधा चम्मच ये अपनी टंग पे, जीभ पे रखना है और उसके ऊपर 1 कप गुनगुना दूध पी लेना है, ठीक है। तो छोटा वाला कप ही लेना है, ज़्यादा दूध नहीं लेना। और अगर कोई वीगन है जो मिल्क नहीं लेते तो वो इसे सिंपल गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं, या फिर आप इसे आलमंड मिल्क या फिर कोकोनट मिल्क के साथ भी ले सकते हैं, ठीक है। इसको लेने का जो समय है वो है, एक तो मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आधा चम्मच, उठकर आप नॉर्मल, एम्प्टी स्टमक का मतलब ये नहीं कि उठे और सीधे आपने चूरन खा लिया। पहले आपको थोड़ा सा आधा वादा पानी पी के फ्रेश होना, उसके बाद है ना आपको आधा चम्मच ये वाला चूरन लेना है, 1 कप गुनगुने पानी। और इवनिंग के टाइम पे आपको, शाम के टाइम पे जब हमारा थोड़ा सा खाली पेट सा होता है, तब आपको इसका आधा चम्मच लेना है 1 कप गुनगुने दूध के साथ। अगर बाई चांस आप इसे शाम को लेना भूल जाते हो या फिर मिस हो गया, आप घर से बाहर थे कहीं पे, तो आप इसको रात को सोने से पहले आधा चम्मच 1 कप गुनगुने दूध के साथ ले सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा और आपको क्या लाभ मिला, क्या फ़ायदा मिला, ये सब कुछ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आपका हर प्रकार का शरीर का दर्द हो कैसा भी, वो सब कुछ दूर हो जाएगा। साथ ही साथ आपका वजन भी कम होगा और इंच लॉस भी बहुत तेज़ी के साथ होगा। इसके साथ साथ आपके बाल भी बहुत अच्छे हो जाएंगे और आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा शाइनी हो जाएगी। तो इस चूरन को ज़रूर ट्राई करना और अपने अमेजिंग रिजल्ट्स को ज़रूर शेयर करना। तो हम चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।